दो चीतों की नजर एक जेबरा के झुंड पे पड़ चुकी है, लेकिन ये जेबरा अकेला नहीं है, ये अपने पूरे झुंड के साथ है। चीते शिकार करने के लिए तैयार हैं, लेकिन जेबरा का झुंड चीतों को देख चुका है। जैसे चीते आगे बढ़ते हैं वैसे जेबरा का झुंड दौड़ पड़ता है। अब ये भी इनका पीछा करना शुरू करते हैं। जेबरा का झुंड अलग अलग दिशा में फैल गया है। चीता अपनी फुल स्पीड के साथ दौड़ता है और एक जेबरा को अपना शिकार बनाने के लिए चुन लेता है। ये जैसे ही जेबरा को पकड़ने चलता है वैसे ही जेबरा इसे एक लात मार देता है। ये फिर से कोशिश करता है और फिर से जेबरा इसे लात मार देता है, लेकिन इस बार चीता इसकी पीठ पर अटैक करता है, लेकिन ये फिर से बच जाता है। लेकिन अब की बार दोनों चीते मिलकर जेबरा पर अटैक करते हैं। एक पीछे से अटैक करता है और एक इसके गर्दन के पास से। इस बार ये दोनों मिलकर इसे जमीन पर गिरा देते हैं। पास खड़ा जेबरा का झुंड अपने सदस्य को सिर्फ मरते हुए देख सकता है।